हाय फ्रेंड, आप देख सकते हैं रोड का काम करने के लिए आए हैं और मिट्टी बहुत गीला है, आप देख सकते हैं। और काम है तो करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं काम कैसा है, हो रहा है। काम कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें।